हे ब्यूटीफुल पीपल, वेलकम बैक टू माय चैनल। अभी काफ्तान कुर्तियाँ या फिर काफ्तान टॉप कह लो, इन दिनों बहुत ही ट्रेंडिंग में है। आरामदायी होने के साथ साथ स्टाइलिश भी होती है, ओकेजन के लिए आप इसे स्टाइल किया जा सकता है। काफ्तान एक लंबी ढीली ढाली कुर्ती जैसी होती है, कॉटन या फिर सिल्क रेयन फैब्रिक में बनाई जाती है। इसके नेक लाइन और स्लीव्स पर ट्रेडिशनल एम्ब्रॉयडरी, सिक्वीन और मिरर वर्क भी हो सकता है। इसे डिफरेंट डिफरेंट स्टाइल से स्टाइल किया जा सकता है, साथ ही साथ आप इसके साथ डिफरेंट बॉटम्स भी पहन सकती है, जैसे कि पैंट्स, स्कर्ट, जीन्स, लेगिंग, प्लाजो वगैरह। काफ्तान कुर्तियाँ बहुत ही स्टाइलिश और एलिगेंट दिखती है। डेली वेयर के लिए महिलाएं इसे कंफर्ट वेयर मानती हैं। काफ्तान लॉन्ग स्लीव्स में भी आते हैं और छोटे स्लीव्स में भी है, ये वन शोल्डर भी हो सकते हैं। लेकिन एक चीज़ जो इस आउटफिट की हमेशा एक जैसी रहती है वो है इसका ढीला ढाला शेप। इसे आप नॉट और बेल्ट की हेल्प से एडजस्ट भी कर सकते हैं। ये उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो कुछ लाइट और कंफर्टेबल पहनने की सर्चिंग में रहती है। काफ्तान टॉप और जीन्स के कॉम्बो के साथ आप कभी भी गलत नहीं हो सकते। ये एक ट्राइड टेस्टेड जानदार लुक है। ये लुक कैजुअल और इजी लग सकता है, लेकिन बहुत अच्छा है। इस क्लासिक लुक को स्टाइल करने के लिए आप अपने काफ्तान टॉप को जीन्स के साथ पेयर करें जो रंग और बनावट में समान हो। अगर आपका काफ्तान लॉन्ग है तो आप इसे एज अ फ्रॉक, एज अ वन पीस भी ट्राई कर सकती है। काफ्तान ड्रेस खरीदी करते वक्त आपको ओकेजन को ध्यान में रख के ही इसे परचेस करना है, क्योंकि इसमें सारे लेंथ अवेलेबल होते हैं, जैसे कि शॉर्ट टॉप, मीडियम कुर्ती टाइप, इस तरीके के बहुत ही डिफरेंट डिफरेंट कुर्तीज़ होते हैं, ड्रेसेस होती हैं। पेस्टल शेड्स, बोल्ड कलर, वाइब्रंट, इस तरह के कलर्स आप ज़रूर ट्राई करें। इसके प्रिंट्स भी काफ़ी अच्छे होते हैं। आप इसे सेम बॉटम के साथ वेयर कर सकती है, यानी कि सेट आता है उसके साथ वेयर करें, या फिर आप अलग से बॉटम को कस्टमाइज़ कर सकती है। तो इसी तरीके से आप भी काफ्तान ड्रेस को स्टाइल करिए और स्मार्ट लुक गेन करें। तो अगर आपको ये आज का कलेक्शन पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। टिल देन टेक केयर, बाय बाय।